दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इनो पाउडर यूज़ करके एक वोल्केनो एक्सपेरिमेंट बनाकर आपको दिखाते हैं। सबसे पहले इनो पाउडर को यहाँ पर लेकर सीज़र की मदद से इसे कट करके रिमूव कर देते हैं। उसके बाद इस पाउडर को हम वोल्केनो के अंदर फिल कर देते हैं। फिल कर लेने के बाद एक बॉटल लेकर उसमें थोड़ा-सा पानी को ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद उसमें थोड़ा-सा फूड कलर डालकर यहाँ पर ले लेते हैं। लेने के बाद इस लिक्विड को हम वोल्केनो के अंदर डालते हैं तो विथिन सेकंड्स में केमिकल रिएक्शंस की वजह से ये ब्लास्ट होकर ऊपर निकलेगा। देखने के लिए रियलिस्टिक जैसे लगेगा। दोस्तों आप भी सॉइल से वोल्केनो को बनाना चाहते हो तो ऑलरेडी इसके ऊपर हम वीडियो बनाकर चैनल के ऊपर अपलोड कर दिए थे। डिस्क्रिप्शन में से जाकर आप वीडियो को देख सकते हो। वीडियो पसंद हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें।